Welcome back guys with another video in Nexus Debris. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पीसी बिल्ड अंदर, यानी हम पीसी बनाएंगे एक ऐसा गेमिंग पीसी जो ना कि बेहतरीन चले बल्कि उसकी जो प्रोसेसिंग हो वो भी काफ़ी अच्छी हो, और इसका प्राइस रहेगा 30K के अंदर ही अंदर, यानी यहाँ 30,000 के अंदर एक ऐसा बेहतरीन पीसी जो ना कि गेमिंग के लिए बल्कि आपके बाकी कामों के लिए भी काफ़ी, जैसे कि आपकी वीडियो रेंडरिंग, ऑडियो रेंडरिंग के लिए बेहतरीन साबित होगा। तो सबसे पहले हम काउंट कर लेते हैं क्या क्या सामान हम यहाँ पर मेन लेने वाले हैं। सबसे पहले हमारा प्रोसेसर, मदरबोर्ड, ग्राफिक कार्ड, पावर सप्लाई यूनिट, PSU मतलब वही पावर सप्लाई यूनिट, और हार्ड डिस्क और केस वगैरह जैसी चीज़ें। सबसे पहले आते हैं हम प्रोसेसर पे। तो यहाँ पर मैंने लिया है इंटेल पेंटियम G4400 7th जनरेशन यानी स्काईलेक प्रोसेसर है। 3.3 GHz का डुअल कोर प्रोसेसर है और ओवरक्लॉक पे बेहतरीन अपनी परफॉर्मेंस देता है। नेक्स्ट आते हैं हम अपने मदरबोर्ड पे। यहाँ पर मैंने गीगाबाइट का मदरबोर्ड लिया है, वो है गीगाबाइट H110 मदरबोर्ड, LGA 1151 सॉकेट का है और काफ़ी अच्छा वो मदरबोर्ड है। ये अपडेटेड बायोस के साथ आता है और मैंने इसे सिर्फ इसलिए ही सेलेक्ट किया है क्योंकि ये अपडेटेड बायोस के साथ आता है। और भी ऑप्शंस हैं अवेलेबल, लेकिन बाकी जो बायोस हैं वो इतने कंपैटिबल नहीं बैठते हैं, इसलिए मैंने यही चूज़ किया है। नेक्स्ट आते हैं अपने पावर सप्लाई के साथ। तो पावर सप्लाई एज़ यूजुअल मोस्ट टाइम फेवरेट मेरा कॉर्सर है, कॉर्सर VS450। ये मोर देन सफिशिएंट है अपनी वर्किंग के लिए, तो एज 450 वॉट इस काफ़ी रहता है। नेक्स्ट हम आते हैं अपने ग्राफिक कार्ड पे। ग्राफिक कार्ड यहाँ पर मैंने Zotac का G4 GT 730 ग्राफिक कार्ड लिया है क्योंकि एज़ यूजुअल ये बेस्ट भी रहेगा और ये 4 GB का ग्राफिक कार्ड है। तो और देखा जाए तो इसकी लुक जैसा कि आप देख सकते हैं काफ़ी बेहतरीन दिख रही है। सिल्वर प्लेटेड इसकी हीट शील्ड है और काफ़ी अच्छा दिखने में भी है। नेक्स्ट आते हैं हम अपने पेरिफेरल्स पे नहीं, उससे पहले हम आएंगे अपने स्टोरेज डिवाइसेस पे। यहाँ पर मैंने वेस्टर्न डिजिटल की कैवियर ब्लू 1 TB की हार्ड डिस्क ली है, ऑल टाइम फेवरेट है और मैं अपने हर बिल्ड में इसी की यूज़ करता हूँ। नेक्स्ट आते हैं अपने केस पे, जो इस बिल्ड की जान है। कॉर्सर का केस है, कॉर्सर कार्बाइड सीरीज़ 100R। इसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं और ये मिड टावर गेमिंग ATX केस है। इसमें आप बड़े से बड़ा साइज़ का यानी फुल ATX से माइक्रो ATX तक के मदरबोर्ड लगा सकते हैं और हमारा वाला जो मदरबोर्ड है वो इसमें परफेक्टली फिट बैठता है। तो ये थी कुछ चीज़ें जो परफेक्टली बैठती हैं। अब इसको बूस्टअप करने के लिए यहाँ पर जो मैंने रैम चुनी है वो है HyperX Fury, जो कि बहुत ही बेहतरीन रैम है। 8 GB की मैंने चुनी है क्योंकि 8 GB मोर देन सफिशिएंट है अगर आप एक बड़ी सी बड़ी वीडियो भी रेंडर करते हैं। तो ये था कुछ जेनरिक हमारा पीसी बिल्ड। नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर हम अगर कुछ पेरिफेरल्स की बात करें क्योंकि वो इस बिल्ड के अलग है। तो सबसे पहले आते हैं हम इसके कीबोर्ड और माउस पे, जो काफ़ी एक मुझे अच्छी चीज़ नज़र आई ऑनलाइन। ये कॉस्मिक बाइट का डार्क मैटर गेमिंग कीबोर्ड माउस कॉम्बो है। ये 3 lit LED कलर्स में अवेलेबल है, यानी इसमें 3 कलर्स LED अवेलेबल है। मैकेनिकल कीबोर्ड है और गेमिंग माउस है, मतलब 4 बटन्स और DPI सेटिंग्स के साथ। तो काफ़ी बेहतरीन अच्छा मुझे लगा। नेक्स्ट आते हैं, अगर आप एक अच्छे गेमर हैं तो यहाँ पर कॉस्मिक बाइट आपको दे रहा है एक ओवर ईयर हेडसेट जो माइक और LEDs के साथ आता है। जी हाँ, LEDs के साथ, यानी जब आप इसे लिट ऑन यानी अपने ऑक्स पुट ऑन करेंगे तो इसमें लाइट है वो जल जाएंगी और एक काफ़ी अच्छी लुक प्रोवाइड कराएंगी। तो जो मेरा बजट गेमिंग पीसी था वो एक बेहतरीन तरीके से बन गया और काफ़ी सोच समझ के मैंने ये कंपोनेंट्स लगाए हैं। तो और इस सब का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है और जल्दी ही मैं एक अपना ड्रीम पीसी बिल्ड दिखाऊंगा क्योंकि बहुत टाइम हो गया वेट करते हुए। मैं ये सोच रहा था कि कौन सा पीसी कंपोनेंट लगाऊं कौन से पीसी बिल्ड में। तो अब मैंने जो सोचा है फाइनली, तो ये निकला है कि मैं एक
जो अगली वीडियो मेरी आएगी उसमें मैं आपको बताऊंगा अपने ड्रीम पीसी के बारे में और किस तरीके से मैं उसे डिज़ाइन करने वाला हूँ, कौन से कंपोनेंट्स लगाने वाला हूँ, तो वो सब उस वीडियो में बात करेंगे। टिल देन स्टे ट्यून्ड एंड अगर आप नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए और हिट बटन, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए। थैंक यू, स्टे ट्यून्ड फॉर मोर।